दुनिया भरोसे लायक नहीं है। मेरा अपना मानना है, भरोसा करो भगवान पे करो। जब आप भगवान पे बिलीव करने लगते हो तो आपको स्ट्रगल का जो डर है वो भी खत्म हो जाता है। वो कभी आपके विश्वास को टूटने नहीं देगा, आपके विश्वास को डगमगाने नहीं देगा। और फिर आप देखो, फिर स्ट्रगल आए, कोई भी दुनिया का पहाड़ आए, हंसते हंसते पार कर जाओ।